कफ एंड कोल्ड और आंखों के कंजक्टिवाइटिस के लिए लगाएं सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा कैसे और कितना समय लगाना है ये जानें। हमारे दोनों हाथों की अनामिका उंगली को अंगूठे के बेस पर रखें और अंगूठे से अनामिका उंगली के सेंटर पार्ट को हल्का सा टच करें। बाकी की उंगलियों को बिल्कुल सीधा रखना है। पूरे दिन भर में आपको 10 से 15 मिनट लगानी है, जिससे सीजनल जो कफ कोल्ड की प्रॉब्लम बार बार होती है, कंजक्टिवाइटिस आँखों में होता है, इसमें आपको रिलीफ मिलेगा। धन्यवाद।